नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और ई कुंजी चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं। आज जो घरेलू नुस्खा मैं आपको बता रहा हूं वो तेज से तेज खांसी को भी तुरंत ठीक कर देता है। खांसी के लिए आपको अदरक का रस निकाल कर काम में लेना है। अदरक का रस आप दो तरह से निकाल सकते हैं। पहला तरीका ये है कि अदरक को छील कर छिलका हटा दीजिए। अब इस अदरक के टुकड़े काटकर मिक्सी में डालकर पीस लीजिए। अगर जरूरत पड़े तो पीसते समय थोड़ा सा पानी भी इसमें मिला सकते हैं। फिर इसे छलनी से छान लीजिए। इस तरह अदरक का रस निकल जाएगा। अदरक का रस निकालने का दूसरा तरीका यह है कि आप अदरक को छील कर कद्दूकस कर लीजिए। अब इस कद्दूकस की हुई अदरक को छलनी में डालकर दबाइए। इससे अदरक का रस छलनी में से छनकर निकल जाएगा। एक मीडियम साइज की अदरक की गांठ से कम 1 चम्मच अदरक का रस आसानी से निकल आता है। आपको आधा चम्मच अदरक का रस एक कटोरी में लेना है। इसमें आपको 1 चम्मच शहद मिलाना है। साथ ही 2 चम्मच पानी भी आप इसमें मिला लीजिए। इस तरह नेचुरल कफ सिरप बनकर तैयार हो जाएगा। अदरक से बने इस नेचुरल कफ सिरप की ये पूरी मात्रा यानी आधा चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद और 2 चम्मच पानी मिलाकर आपको एक बार में पी लेनी है। ये आपकी एक बार की डोज हो गई। इसे आपको दिन में 3 बार पीना है, यानी एक डोज सुबह लीजिए, दूसरी डोज दोपहर में लीजिए और तीसरी डोज शाम को या रात को लीजिए। इसे लेते ही पहले दिन ही खांसी में बेहद आराम मिल जाता है। 2 से 3 दिन में खांसी ठीक हो जाती है। आप जो अदरक का रस निकालेंगे उसे आप फ्रिज में रख सकते हैं और बार बार यूज कर सकते हैं। लेकिन जब आपको इससे काम में लेना हो तो जितनी मात्रा काम में लेनी हो उतनी मात्रा फ्रिज में से निकाल कर थोड़ी देर बाहर छोड़ दीजिए ताकि वो ठंडा नहीं रहे, उसका टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए। 5-7 मिनट में फ्रिज से बाहर निकाले हुए अदरक के रस का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है। फिर आप उसे काम में ले लीजिए। इस तरह आपको दिन में 3 बार अदरक का रस ताज़ा नहीं निकालना पड़ेगा, जिससे आपका कीमती टाइम और मेहनत दोनों ही बचेंगे। अदरक का रस ज़्यादा मात्रा में निकाल कर फ्रिज में रखें तो ध्यान रखें कि ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन तक उसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद उसे काम में नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों, आप खांसी का ये नुस्खा यूज़ कीजिए और अपनी खांसी को तुरंत ठीक कीजिए। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।